Artlist.io. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वी आर बैक अनदर व्लॉग। तो आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। तो जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और वीडियो करते हैं स्टार्ट। प्लस गो एंड ब्लॉग की तरफ जाते हैं तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें। तो मत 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 बोल, हमको सिखा रिया है। मौसम काफ़ी बना हुआ है तो बहुत ही खूबसूरत मौसम है। रिमझिम शुरू है तो मैंने कहा कि ना आज का व्लॉग यहीं से स्टार्ट कर लें। तो व्लॉग तो स्टार्ट हो चुका है। आपको मैं मौसम की अपडेट देता हूँ, बल्कि दिखाता हूँ, सॉरी। तो आप लोग देख सकते हैं, कौन है ये लोग? तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही प्यारा मौसम है भाईजान। हवा भी चली हुई है। वाह क्या मौसम है यार। तो यही तो गांव के मजे हैं। जब भी बारिश आती है हर चीज़ निखर जाती है। आप लोग देख सकते हैं, माशाल्लाह ब्यूटीफुल। तो जिन जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो जनाब आप लोग मौसम देख सकते हैं, बड़े ही प्यारा मौसम है। तो मैंने कहा चलो आज का व्लॉग भी आपको खूबसूरत जगह दिखाऊँ। आप आज के व्लॉग में खूबसूरत नज़ारे दिखाऊँ गांव के। तो क्योंकि मैं गांव में ही रहता हूँ ना, झूठ बोल रहा है। इसलिए आज मौसम बहुत ही प्यारा था। मैंने कहा कि मैं आज भी व्लॉग बना दें। तो बहुत अच्छी हवा चली हुई है माशाल्लाह, आप लोग देख सकते हैं। तो फाइनली हम आ गए थे वापस। अभी मैं सोया हूँ तो बहुत देर बाद वीडियो फिर से स्टार्ट कर रहा हूँ। मौसम इतना सुकून। काफ़ी मज़े का है तो आपने मेरे साथ रहना है। मेरे साथ हैं तो वीडियो देख रहे हैं, शुक्रिया। तो चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब। बाकी आप अभी मौसम देख सकते हैं, मौसम काफ़ी अच्छा है। रिमझिम भी आ रही है माशाल्लाह। Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। मिलते हैं नए व्लॉग के साथ। Artlist.io.
Music licensing reimagined.